दोस्तों, अगर आपके विंडो एयर कंडीशनर से पानी की आवाज़ें आती हैं या फिर आपका ब्लोवर पानी फेंक रहा हो जिसके कारण आपका डिस्प्ले या आपकी पीसीबी बार बार ख़राब हो जाती हो, तो आपको कुछ नहीं करना है। आपके विंडो एयर कंडीशनर के बेस के नीचे एक रबड़ लगा होगा, आपको वो रबड़ निकाल देना है। अगर वो रबड़ लगा हुआ है तो आप देखेंगे कि आपके एयर कंडीशनर में जमा हुआ पानी आसानी से निकल जाएगा। दोस्तों, ये रबड़ अक्सर मानसून के मौसम में निकाल देना चाहिए, क्योंकि इस रबड़ को ऑप्शनल रखा जाता है। इस रबड़ की ज़रूरत हमें तब पड़ती है जब हमारे मौसम में नमी ना के बराबर होती है, जिससे पानी थोड़ा एयर कंडीशनर में बना रहे और उससे हमारा एयर कंडीशनर स्मूथली काम करता रहे। लेकिन बरसात के मौसम में नमी अधिक हो जाती है, यानी कि हमारे वातावरण में नमी की अधिकता लगभग 80 से 90% हो जाती है। इस अवस्था में इस रबड़ को निकाल देना चाहिए और रबड़ को संभाल कर रखना चाहिए ताकि आगे गर्मी के मौसम में इसे दोबारा लगाया जा सके। धन्यवाद।